तो जी अज मौसम बहुत ही सुहावना हो गया जी, बहुत ही वधिया मौसम हो गया जी। बारिश हो रही है, देखो तुसी मौसम का लो नज़ारा माड़ा जिहा। देखो जी हल्की हल्की बारिश हो रही है, बहुत ही वधिया मौसम बनया होया। गर्मी बहुत ज़्यादा गंदी गर्मी पै रही सी, चिपचिपाहट वाली, हुम्मस वाली। बहुत राहत मिली अज मींह पैण नाल। मानसून की लगता पहली बारिश पई अज। ये मानसून आ गया शायद पंजाब विच। बहुत ज़्यादा मौसम वधिया हो गया जी। वाहिगुरू का बहुत धन्नवाद, गर्मी तो अज राहत मिल गई।